आज आपको मयारी, सस्ती और मुनफरद चीज़ खिलाते हैं। इसके लिए आपको आना होगा कोयटा पराठा, लियाकत चौक, सब्ज़ादार। सबसे पहले तो इनकी डेकोरेशन देख लें और हम आपको खिलाने वाले हैं एक वलों वाला पराठा, जिसमें शामिल होंगे आलू, चिकन और चीज़। ये मेन इंग्रेडिएंट्स शामिल करने के बाद आपके ऊपर प्याज डाल के, मिर्चें डाल के, मायोनीज़ डाल के एक और पराठे को रेडी किया जाएगा इसके ऊपर रखने के लिए। और रखने के खूबसूरत अंदाज को आप देख के इसमें बल डाले जाएंगे और फिर खूबसूरत और साफ़ सुथरा ऑयल डाल तवे पर रख दिया जाएगा और फिर इसको पकाया जाएगा, सुर्ख किया जाएगा। ये आपके दिल को अच्छा लगेगा खाने में भी और देखने में भी। इसको रेडी करके इसके स्लाइसिस कर दिए जाएंगे और बेहतरीन किस्म की क्रीम डाल के सर्व किया जाएगा। चाय भी रेडी करें क्योंकि पराठा और चाय ना हो ये हो नहीं सकता। और चाय बेहतरीन कड़क किस्म की मैंने अपने लिए बनवाई। आपके सामने पराठा भी मौजूद है और आपके भाई ने पराठा उठा लिया और ये ऊ हू जिंदाबाद।